नमस्कार दोस्तों मैं स्वागत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू में दोस्तों कहते हैं कि एक उम्र बीद जाने के बाद शरीर में अक्सर दर्द रहने लगता है लेकिन कान का दर्द उम्र का महताज नहीं होता ये किसी भी उम्र और किसी भी मौसम में उठ सकता है सर्दियों के मौसम में छोटे बच्चों से लेकर बड़ी उम्र के लोग भी इस दर्द की चपेट में ज्यादा जल दिया जाते हैं अगर आपके घर में भी किसी को कान में दर्द की समस्या रहती हो तो हम आपको आज कुछ ऐसी टिप्स बताने जा रहे हैं जिनकी सहायता से आप कान के दर्द से अपना बचाव कर सकते हैं डॉक्टरों की माने तो रूई की तरह अगर आप कान के भीतर ब्रेट के टुकड़े गुसा लेते हैं तो इससे आपके कान के दर्द में राहत मिलती है कान के भीतर सरसों का तेल डालना भी अच्छा रहता है तेल को थोड़ा सा गरम करके कान में डालें इससे भी लाप पहुँचता है एक साफ तॉलिये को गरम पानी में भीगो कर कान के उस भाग पर लगाएं जहां आपको दर्द हो रहा हो इससे भी आपको राहत महसूस होगी तुलसी की ताजी पत्तियों से निकला हुआ रस कान में डालने से भी कान का दर्द कम होता है एक कटोरे उबले पानी में यूकलिप्टिस की कुछ बूंदे डालने फिर तॉलिये से सेर को अच्छी तरह धकने के बाद नाक से उस कटोरे से निकलने वाली भाप को लें ये भाप अंदर जाकर कान से निकलने वाले स्राव को ठीक करती है धीमी आज पर नमक को तब तक भूने जब तक कि वो भूरा ना हो जाए भूरा हो जाने के बाद नमक को रुमाल में लपेट कर कान के उस हिस्से पर रखें जहां आपको दर्द हो निश्चे तोर पर आपको दर्द से राहत मिलेगी ऐसा करने से कान की सूजन भी कम हो जाती है विटमन C युग्ध भोजन का सेवन अधिक से अधिक करें इसमें नीमबू, आवला, संत्रा और पपीते का सेवन कान के दर्द को कम करता है आप सफेद विनेगर के भी कुछ बूंदे कान में डाल कर रूई से कान को बंद कर सकते हैं इससे भी कान में बहुत राहत मिलती है लहसून को पीस कर उससे निकलने वाले रस में नमक में लाएं और रस को रूई के टुकड़े से कान के दर्द वाले हिस्से पर लगाएं प्यास के रस को एक उनी कपड़े की सहायता से अपने कान में निचोड़ लीजिए इसके बाद कान के दर्द के साथ-साथ सूजन और लालिमा से रहत मिलती है दोस्तों ये को छुपाएं और नुस्के आपको निच्चीत तौर पर कान दर्द में राहत प्रदान करेंगे पर अगर समस्य वाकरी में गम्भीर हो और आपका दर्द जाना रहा हो तो आपको जल्द से जल्द किसी चिकेतसक से सलाह लेनी चाहिए अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक, कॉमेंट और शेर जरूर करें